हमारे लंग्स हर सेकंड काम कर रहे हैं हमें जिंदा रखने के लिए। लेकिन लंग कैंसर ये वही चीज है जिससे दुनिया में सबसे ज्यादा लोग कैंसर से जान गंवाते हैं। इसे चेस्ट या थोरेसिक कैंसर भी कहते हैं। शुरू होता है लंग्स में और अगर टाइम पर इलाज न हुआ तो धीरे धीरे फैल जाता है। अब कैंसर भी दो तरह का होता है। नॉन स्मॉल सेल ये सबसे कॉमन है। स्मॉल सेल ये बड़ा तेज फैलने वाला है। इसमें तुरंत इलाज जरूरी है। लक्षण क्या दिखते हैं? खांसी जो हफ्तों तक ठीक न हो, सीने में दर्द, खांसी में खून आना और हाँ, सांस फूलना, जल्दी थक जाना या बिना वजह वजन घट जाना, ये सब भी रेड फ्लैग है। आने का इंतजार मत करो, जल्दी जांच करवा लो। टाइम पर पकड़ लिया तो इलाज आसान हो जाता है। AS लाइफलाइन कैंसर केयर हॉस्पिटल में आपको सब कुछ एक ही जगह मिलेगा। डॉक्टर, सर्जरी, फिजियो, फार्मेसी और टेस्ट। तो देर किस बात की? आज ही अपॉइंटमेंट बुक करो।